ये लो तो भैया लो आ रहा जाओ यार। चलो थोड़ा उठवा के लगा दो। चलो आओ भाई उठा उठा यार गिर जाएगी, गिर जाएगी। रुक जाओ मैं रस्सी रस्सी बंदे की रस्सी। आओ भाई हाथ लगाओ नीचे भाई भाई आ जाओ। रस्सी नहीं आएगा भाई। नहीं नहीं मानेगा ये मुझे बड़ा पहले यहाँ रस्सी बंदेगी। चलो रस्सी कहाँ है? अरे बैठ जा। सब धीरे धीरे ले लो, धीरे धीरे आराम से प्रद्युमन तू यहाँ बैठ। अरे तो फौजी तू यहाँ एक बैठ। रस्सी के भरोसे थोड़ी रुक जाएगा वो। एक रस्सी और होती ना गर्दन बांध के उधर पकड़ जाता। ये तो बड़ी स्टाइल की बंदेगी रस्सी नहीं है। पकड़ के चलते हैं हम, पकड़ के चलेंगे हम। चल तो प्रद्युमन हट जा, ऊपर ये चढ़ गया। इस पे बैठ जा, इस पे आ जाओ तो ऊपर चले जाओ बस। हटाइए और भाई धीरे धीरे चलना, धीरे धीरे और उधर को डालो। वीडियो बनाएंगे।